वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों बता दूं, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि माइक्रोमैक्स x601 को कैसे, उसका माइक प्रॉब्लम कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों इसको जारी रखने के लिए दोस्तों मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये ख़राब हो चुका माइक है, हम इसको निकाल देंगे। एकदम बेकार माइक है दोस्तों ये, इसको निकाल देने में इसकी जगह दोस्तों हम दूसरा माइक इस्तेमाल करेंगे कंपनी का इंडेक्स का। दोस्तों इसमें कई आराम से दो टिप धर दीजिए ताकि ये अच्छे से जुड़ा रहे। बन के रेडी हो चुका है। अब इसे सब चेक करना है कि ठीक हुआ है कि नहीं। दोस्तों बिल्कुल रियल है दोस्तों, अगर मेरी बात में विश्वास नहीं होता तो दोस्तों लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि ये सही हुआ है कि नहीं। दोस्तों एकदम रियल है जी। चलिए दोस्तों चेक करते हैं। हेलो हेलो हेलो। हो गया। सब्सक्राइब कीजिए माय यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाइए मेरी लेटेस्ट वीडियो